अगर आप लड़ाई करके मार खाकर घर आते हैं तो घर वालों का रिएक्शन कुछ ऐसा होगा। पापा बोलेंगे चल छोड़, अब उस लड़के के पास मत जाना। माँ बोलेगी अरे मेरे बेटे का क्या हाल कर दिया। बहन कहेगी बहुत दर्द हो रहा है ना भाई। प्रेमिका बोलेगी कुत्तों की तरह मार खाकर मेरे सामने क्यों खड़े हो। लेकिन दोस्त और भाई का रिएक्शन अलग ही लेवल का होगा। चल जल्दी गाड़ी निकाल, उसे उसके घर से निकाल कर बताऊंगा। अगर आपके भी ऐसे जिगरी दोस्त हैं तो इस पोस्ट को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दें।